हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। सो दोस्तों, हर बार की तरह मैं फिर से लेकर आया हूँ सेकेंड हैंड ट्रैक्टर। मॉडल की बात करूँ तो मॉडल नंबर है 1999 और रेट की बात करूँ तो ये मिलने वाला है आपको 2,50,000 में। इस वीडियो के माध्यम से आप पूरे ट्रैक्टर को चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, लेट्स गो।